एक लड़का हमारी बीवी को लेकर के चला आया वाला फसला कर। क्या नाम है? लड़का का नाम अब्दुल राजा हुआ। कहाँ लेकर गया? पवई में रहता हूँ। शादी कब हुई? शादी अब मेरी जनवरी में हुई थी। आप लव मैरिज किए? हाँ, लव मैरिज किए थे। कैसे लड़की से मिले, कहाँ लव हो गया? लव हुआ हमको अनीसाबाद में। अच्छा, कैसे लव हुआ, क्या कहाँ मिले? वहाँ पे क्लास करने हम जाते थे। क्लास करने जाते थे, उसी बीच हमको वो लड़की मिली तो नंबर एक्सचेंज हुआ। नंबर एक्सचेंज होने के बाद उसके घर आना जाना लग गया। वो अपने भाई से मिलवाई तो घर आना जाना हो गया। तो वो लड़की बोली वो लड़की बोली कि हम शादी करें। तो हम बोले कि अपने घर वाले से बात करो। तो उसने बोला तो उसके घर वाला बोला कुछ दिन रुक जा। बोला कि रुक जा, तो वो लड़की का बर्दाश्त नहीं लिया। वो बोला फिर हमको कि चलो बाहर। हम उसको बाहर लेके चले गए। कहाँ लेके? गुजरात चले गए। शादी कहाँ? शादी किए थे बड़ोदरा में, पावागढ़ मंदिर में। कितना दिन रहे साथ? 5 महीना रहे। 2 बार गर्भवती भी हुई वो मेरे साथ। उसी बीच उसको पाइल्स हो गया। पाइल्स होने के बाद उसको हम पटना भेजे। वो बोली कि फुआ के यहाँ ऑपरेशन कराएंगे। डॉक्टर ने जवाब दे दिया था कि ऑपरेशन कराना पड़ेगा, अर्जेंट है। कब से लापता तो हुआ? बीवी 3 तारीख से लापता है। कैसे पता चला कि यहाँ पे आया? वहाँ से जब उसका फ़ोन बंद आने लगा तब हमको पता चला कि वहाँ से तुरंत हम आए, घबरा गए। तुरंत वहाँ से आए तो फ़ोन हमको मिला हमारी बीवी वाला। तो उसमें फ़ोटो वोटो देखा तो पता चला कि वो कटिहार में है। तो वो बात हुई है इस बार कटिहार आने के? हाँ, बात हुई। तो वो लड़की हमको फ़ोन करके बोल रही कि मजबूरी में हम फंसे हुए यहाँ। और वो लड़का जो नंबर से लड़की फ़ोन करती है वो लड़का नंबर ही बंद कर देता। आप कहाँ के रहने वाले हैं? पटना का। लड़की कहाँ की? पटना का ही। आपका क्या नाम है? मेरा नाम विशाल कुमार हुआ। आगे आप क्या चाहते हैं? आगे यही चाहते हैं कि लड़की रहना चाहती है तो उसके पास रहे, ठीक है। वो बार बार फ़ोन करती है, बुलाती है हमको। तो आए हैं, एसपी को आवेदन भी दिए हैं। मैंने अगर लड़की रहना चाहेंगे तो आप रखेंगे उसको? हाँ। अगर वो नहीं रहना चाहेंगे तो? नहीं रहना चाहिए तो अपने माँ बाप के पास जाएगी। हम उसको पैसा देंगे, खर्चा देंगे। मैंने माँ बाप को? हाँ, यही मांग है? हाँ, मुस्लिम के पास नहीं रहेगा। क्या नाम है आपका? मेरा नाम विशाल कुमार हुआ। कागज नीचे गिरा है, कागज उठाओ। हाँ, आप फोटो दिखाओ हमको। खड़ा होकर फोटो दिखाओ। हाँ, खड़ा होकर दिख- वही अंदर जाओ।